मनीषा जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से बनाया है मैंने। शायरी की एक भी लाइन अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आती है जब याद तेरी तो तेरी यादों में हम खो जाते हैं। आती है जब याद तेरी तो तेरी यादों में हम खो जाते हैं। आजकल तुझे सोचते सोचते ही हम सो जाते हैं। सोचते सोचते ही हम सो जाते हैं। काश कोई खुशियों की दुकान होती, काश कोई खुशियों की दुकान होती और मुझे उसकी पहचान होती। खरीद लेता आपके लिए हर एक खुशी, खरीद लेता आपके लिए हर एक खुशी। चाहे उसकी कीमत मेरी जान होती, चाहे उसकी कीमत मेरी जान होती। आई लव यू जान, आई लव यू।